हेलो दोस्तों, तो आ चुके हैं एक नई वीडियो लेकर जिसे देखकर आप भी यही बोलने वाले हो। क्या बात है। Todo el mundo está loco, todo el mundo rayado del coco. Y yo solo sé que montaron. वैसे मैडम जी, आपका डांस तो बिल्कुल देखने लायक नहीं है, पर जो देखने लायक है वो हम देख चुके हैं। सही पकड़े हैं। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लो। चलो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।